दोस्तों ये कोरेक्स डीएक्स सिरप है जो कि खांसी के लिए है और इसमें डेस्ट्रो मेथोल्फेन हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरफेनिरामाइन मिलेट कफ सिरप है और इसका प्राइस देखें तो 155 रुपये इसका प्राइस है। ये ड्राई कफ कोल्ड और श्योर थॉट के लिए अच्छा है। ये 100 ml का होता है।